हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो बहुत लोग बोल रहे थे कि मैं पीसी से मोबाइल गेम्स कैसे स्ट्रीम करता हूँ। मैं वो सब इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ, सब कुछ कि हाउ डू आई स्ट्रीम फ्रॉम मोबाइल टू पीसी। सो लेट्स बिगिन। Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for. सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने स्ट्रीम लैब्स का जो है वो मैंने खोल लिया है, स्ट्रीम लैब्स ओबीएस। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, बस आपको अगर आप फेस कैम करते हो तो वीडियो कैप्चर डिवाइस ऑन करना है, और एक आपको अगर आपका कोई ओवरले है तो लगा देना है। और मैं मोबाइल गेम्स पे एक स्पेशल ओवरले भी प्रेफर करता हूँ, जो आप स्ट्रीम पे में देखते हो कि वो ऊपर नीचे होते रहता है, वो भी आप कर सकते हो। एक मिनट, इधर होगा। ओके, इधर है लेकिन वो थोड़ा वेट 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 यस, दिस वन वाले तो मैं ये भी प्रेफर करता हूँ। तो वो थोड़ा अच्छा लगता है। और लोनली स्क्रीन और ए पावर मिररिंग आपको एप्स डाउनलोड करने पड़ेंगे। एंड्रॉइड के लिए आपको ए पावर मिरर डाउनलोड करना पड़ेगा, और आईओएस के लिए लोनली स्क्रीन। तो आप दोनों ये एप्स डाउनलोड कर सकते हो, पीसी में भी और एंड्रॉइड में भी, मतलब मोबाइल में भी। दोनों में आपको ए पावर मिरर और लोनली स्क्रीन डाउनलोड करना पड़ेगा एज पर योर डिवाइस। सो यस, दोनों के नीचे थोड़ा व्हाइट व्हाइट भी आता है, तो आप वो हाइड करने के लिए ये वाले लगा सकते हो, या आप उसको सिंपली कट भी कर सकते हो शिफ्ट दबा के। सो यस, आपको ये दोनों एप्स डाउनलोड करने पड़ेंगे। एंड देन आपको सिंपली क्या करना है, जैसे मैं आपको मोबाइल का प्रीव्यू दिखाऊंगा। मैं सिंपली क्या करता हूँ, ऊपर से मोबाइल को स्क्रॉल करता हूँ। आप सब में स्क्रीन मिररिंग का ऑप्शन तो होगा ही, सबके मोबाइल में होता ही है। आपको क्या करना है, बस स्क्रीन मिररिंग के ऑप्शन पे दबाना है। आपका जो ऐप है वो आपके पीसी में खुला होना चाहिए। ऊपर आप जब मतलब स्क्रीन मिररिंग दबाओगे, आपको ऐप का नाम आ जाएगा। बस आप सिंपली ऐप के नाम पे दबा दो, और वो ऐप जो है सिंपली आपके पीसी से कनेक्ट हो जाएगा। अभी मेरा यस, जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे, सिंपली मेरा ऐप जो कनेक्ट हो चुका है। ओ सॉरी, डिस्कनेक्ट कर दिया, सॉरी सॉरी, लेफ्ट राइट हो गया गाइस। हाँ, एक मिनट। सो वो सिंपली कनेक्ट हो जाता है लाइक दिस। यस, एंड देन आई कैन डू एनीथिंग वॉट एवर आई वॉन्ट। मैं पबजी खोल सकता हूँ, या फिर मैं ए पावर खोल सकता हूँ, सब आपके स्क्रीन पे दिखेगा। आप सब कुछ इजीली कर सकते हो जो आपको करना है। मैं मोस्टली प्रेफर करता हूँ कि आप विंडो कैप्चर में जाके ये करो। जैसे मैं विंडो कैप्चर में गया हूँ, इसको डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे लोनली स्क्रीन का आपका ऑप्शन आ जाएगा। बस आपको डन पे दबाना है, लोनली स्क्रीन आपके उस पर डिस्प्ले हो जाएगा स्क्रीन पे। एंड बाकी सब तो मैंने आपको बता दिया। आपको मैं मोबाइल का प्रीव्यू भी दिखाऊंगा। सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट। सो गाइज आई एम हियर इन मोबाइल। सो आपको मैं मोबाइल में बताऊंगा कि कैसे कनेक्ट करते हैं। तो मैं बस इधर से आई एम इन iOS। सो iOS में बस ऐसे ऊपर से स्वाइप अप करते हैं, स्क्रीन मिररिंग का ऑप्शन होता है, उसको दबाते हैं। यहाँ पे लोनली स्क्रीन का ऑप्शन आ जाता है। अभी ये कनेक्ट नहीं हो रहा है क्योंकि मेरा रिकॉर्डिंग चालू है मोबाइल का, लेकिन आपका ईजिली कनेक्ट हो जाएगा वन टैप में, जैसे आपने मेरा पीसी पे का प्रीव्यू से देखा था। सो लाइक दैट ओनली आई कनेक्ट। आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ए पावर मेरा डाउनलोडेड है। ऐसे ही आपको लोनली स्क्रीन भी डाउनलोड करना पड़ेगा, मेरे को अभी वो मिल नहीं रहा है, पता नहीं क्यों। एंड लाइक दिस यू कैन ईजिली स्ट्रीम फ्रॉम मोबाइल टू पीसी विदाउट यूजिंग एल्गाटो। सो गाइज, आपने मोबाइल का प्रीव्यू तो देख ही लिया होगा, एंड आपने मेरी सारी सेटिंग्स भी देख ली है कि मैं कैसे स्ट्रीम करता हूँ मोबाइल गेम्स को पीसी से। जस्ट आपको सिंपल करना है, आपको दोनों ऐप डाउनलोड करना है। एंड्रॉयड के लिए ये एंड्रॉयड के लिए क्या था, ए पावर मिररिंग, और आईओएस के लिए लोनली स्क्रीन्स। बस आपको ये दोनों ऐप्स डाउनलोड करने, दोनों पीसी में भी और मोबाइल में भी। आपको बस स्क्रीन मिररिंग करना है, आपका जो गेम है वो डिस्प्ले हो जाएगा। सिंपली आपको उसको विंडोज कैप्चर से कैप्चर करना है, एंड यू आर ऑल सेट टू स्ट्रीम। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है इससे रिलेटेड, या फिर किसी चीज से भी रिलेटेड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, तो मेक श्योर टू लीव अ कमेंट डाउन। मैं सब प्रॉब्लम्स एज सुन एज पॉसिबल मैं रिप्लाई कर दूंगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।